पागल हो क्या? अबे यार तुमने तो हद ही कर दिया इन चीजों में। हाँ भाई, क्या हाल है? राम राम सभी को। तो आज की वीडियो में बजने वाला है मेरा बैंड, और बहुत गंदे तरीके से, और वो बजाया है इस लड्डू गोपाल की मम्मी ने। ये बैठी हैं वो इधर मैडम हमारी, इन्होंने ही मेरे को इंट्रोडक्शन की वीडियो बनाने के लिए बोला है, क्योंकि इन पे नहीं बन रही थी इंट्रो वीडियो। तो इन्होंने मेरे को बोला है कि आप बनाओ और आप ही बताओ कि क्या हुआ है आज आपके साथ। तो आपको मैं बताऊंगा नहीं, सिर्फ डायरेक्टली दिखाऊंगा कि क्या आज बैंड बजी है। A few moments later. पागल वागल हो क्या? इतनी तेज तो बजाया भी नहीं था जितनी तेज गिरे हो आप। अबे यार कितनी गहरी नींद में सो रहा था, इतनी तेज काम पे पैर बजाया तुमने। हद है यार। वैरू प्लीज भाई सो जाने दो, हाथ जोड़ रहा हूँ तुम्हारे। जोड़ो। क्या हो रहा है? क्या देख रहे हो टीवी में? क्या कर रही है तू? छोटी सी बच्ची मेरी क्या कर रही है? परेशान कर रही है बाप को। पागल वागल हो क्या? तुमने क्या ड्रामा कर रखा आज? ये पूरे दिन भर का टॉम पाव पाव ये चल रहा कान पे। बचा रखे हैं यार। और भी कुछ है क्या? शाम तक यही करती रहोगी? काम धाम तो नहीं करना है? आप भी प्रैंक करते हैं मेरे साथ पूरे दिन। तो मैं एक ही बार करके छोड़ देता हूँ। ये 3-4 बार तुमने कान का ऐसा बैंड बजा दिया, पता नहीं क्या ही करके मारा। अबे यार तुमने तो हद ही कर दिया इन चीजों में। पागल हो क्या? सोने वोने मत देना बिल्कुल भी। तो क्या हो गया? आप भी तो मेरे को ऐसे उठाते रहते हैं पूरे दिन, बाबू को ला ला के। मैंने तो फोन की घंटी बजाई, तुम तो बाबू के रुलाते रहते हो उसको। जब खींच के।